नमस्कार दोस्तों, RRP हैप्पी लाइफ चैनल में आप लोगों का स्वागत है। दोस्तों, अभी कुछ दिनों से हमारे भी खांसी थी तो ठीक नहीं हो रही थी, तो हमने खांसी मैया पे एक आरती लिखी है जो आप लोगों को मैं गा के सुनाता हूँ। इस आरती के माध्यम से मुझे थोड़ा सा आराम मिला है। ओम जय खांसी मैया, ओम जय खांसी मैया, हमका छोड़ के दूसरे के लग तू जाबू कहिया। ओम जय खांसी मैया, शाम सवेरे खूब है आवत, शाम सवेरे खूब है आवत, काम न करत दवैया। ओम जय खांसी मैया, ओम जय खांसी मैया, दो दो सिरप को रक्स पी गए, ओ मैया दो दो सिरप को रक्स पी गए। लौंग इलायची भून के खाए, लौंग इलायची भून के खाए, अदरक वाली बना बना कर खूब पिए हम चैया। ओम जय खांसी मैया, ओम जय खांसी मैया, शाम सुबेरे गुनगुना पानी पी कर मुँह का जरावे। शाम सवेरे गुनगुना पानी पी कर मुँह का जरावे। गर तुम रात में आओ मैया, पड़ोसी का नींद खुल जावे। जो तुम रात में आओ मैया, पड़ोसी का नींद खुल जावे। चावल खाए महीना न होई गए, चावल खाए महीना न होई गए, कब तुम दूध हमारा पियो कहती है गैया। ओम जय खांसी मैया, ओम जय खांसी मैया, जैसे चुभे गले में कांटा, पीपर पीस शहद संग चाटा। जैसे चुभे गले में कांटा, पीपर पीस शहद संग चाट। जब जब गुस्सा तुम पर आवे, जब जब गुस्सा तुम पर आवे, असमन कह कटवाई दी गटैया। ओम जय खांसी मैया, ओम जय खांसी मैया, हमका छोड़ के दूसरे के लग तू जाबू कहिया। ओम जय खांसी मैया, बोलो खांसी मैया की जय। धन्यवाद दोस्तों, मेरे वीडियोज अच्छे लगते हैं आप लोग लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा। आपके कमेंट से मेरा मनोबल बढ़ेगा। धन्यवाद दोस्तों।